दोस्तों, घुटनों का दर्द बहुत असहनीय होता है। खासकर जब आपकी एज 40 से ऊपर पहुंच जाती है तब आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है, घुटनों आपको चलने में दिक्कत होती है, सीढ़ियाँ चढ़ने में दिक्कत होती है, किसी सहारे के साथ आप चलते हैं, तो ये वीडियो आज आपके लिए है। मैं आज इस वीडियो में 2 ऐसी होम रेमेडी आपको बताने वाला हूँ जिनके प्रयोग से आप अपने आप को सिक्योर कर पाएंगे और बहुत अच्छा रिजल्ट पाएंगे। दोस्तों, वीडियो आज बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको रेमेडी बताऊंगा, उसके साथ आपको एक ऐसी टिप भी दूंगा वीडियो के लास्ट में कि आप उसके प्रयोग से और बहुत ही अच्छा रिस्पांस घुटनों के दर्द में और ज़्यादा पाएंगे। दोस्तों, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, घुटनों का दर्द, अगर आप चलते हैं, आपके घुटनों में कट कट की आवाज़ आती है, कुछ थोड़ी ही दूर चलने में आप बैठ जाते हैं और चलने में बहुत ज़्यादा दर्द होते हैं, आप सीढ़ियाँ नहीं चढ़ पाते हैं, आप ज़्यादा तेज़ नहीं चल पाते हैं और आप किसी सहारे के साथ चलते हैं और ज़्यादा दूर चलने के बाद आप थक जाते हैं, तो आप बहुत ही बड़ी समस्या से जूझ रहे हैं। और उस समस्या को दूर करने के लिए मैं आपको कुछ 2 ऐसी होम रेमेडी बताने वाला हूं जिनको आप यूज करेंगे तो आप बहुत अच्छा रिस्पांस पाएंगे। दोस्तों, पहले आइए ये समझते हैं घुटनों का दर्द होता क्यों है, घुटनों के दर्द के कारक क्या होते हैं। दोस्तों, आप एक पिक्चर देखिए। इस पिक्चर में आपको दिख रहा होगा कि फीमर थाई बोन्स हैं, जो है पटेला है और लिगामेंट्स हैं, टिबिया है, वो कुछ मसल्स का कम्बिनेशन है और 2 घुटनों के बीच में एक फ्यूल टाइप की यानी ग्रीस टाइप की जो है मटेरियल्स है। दोस्तों, ये ग्रीस ही जब घुटनों के बीच से ख़त्म हो जाती है, यानी पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है, तभी जब हड्डियाँ लिगामेंट्स आपस में लड़ते हैं, रगड़ते हैं, तभी कट कट की आवाज़ आती है। और कभी कभी घुटनों का दर्द कुछ इंजरीज की वजह से भी होता है और कभी कभी आप चोट खा जाते हैं उसकी वजह से होता है, कभी कभी ग्रीस की वजह से होता है। और खासकर आप 45 ईयर या 50 ईयर के आसपास जब पहुंच जाते हैं तो आपको ग्रीस वाली प्रॉब्लम या हड्डियों की इंजरीज वाली प्रॉब्लम या लिगामेंट में स्वेलिंग की वजह से भी आपको दर्द होना चालू हो जाता है। दोस्तों, दर्द बहुत ही खतरनाक होता है, जिसको है वो बता सकता है आपको बेटर तरीके से कि हम किस समस्या से जूझ रहे हैं। दोस्तों, ये समस्याएं खासकर 55, 50 या 40 ईयर के आसपास बहुत ज़्यादा तेज़ी से लोगों में पनपने लगती हैं। तो दोस्तों, ये समस्या ना हो, इस समस्या से कैसे आप निजात पाएंगे, उसके लिए मैं आपको आज 2 ऐसी होम रेमेडी बताने वाला हूँ। तो जो पहली होम रेमेडी है दोस्तों, वो ये है कि आपको अदरक और हल्दी, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, अदरक और हल्दी दोनों को पाउडर फॉर्म में लाना है। पाउडर फॉर्म में लाने के बाद पेस्ट बनाना है। पेस्ट, आप देखिए, पेस्ट बनाना है। हल्दी आपको मार्केट की नहीं लेनी है दोस्तों, आपको साबुत हल्दी मार्केट से ही लीजिएगा, लेकिन पाउडर फॉर्म की हल्दी मार्केट से नहीं लीजिएगा क्योंकि वो बिल्कुल प्योर सिंथेटिक होती है। आप पाउडर फॉर्म हल्दी ना लेकर के आप साबुत हल्दी लीजिए, उसको घर पे ही कूट पीस के आप पाउडर फॉर्म में उसको तब्दील कीजिए। उसके बाद उसको आप अदरक के साथ मिला के एक पेस्ट बनाइए। पेस्ट बनाने के बाद उस पेस्ट को अपने घुटनों के चारों तरफ लेप लगाइए और लेप लगाने के बाद एक सूती कपड़ा अच्छा सा बांध लीजिए। ये लेप कम से कम 3 से 4 घंटे आपके घुटनों पे ज़रूर लगा रहना चाहिए। अगर संभव हो सके दोस्तों तो शाम को लगाइए और रात भर लगा रहने दीजिए। ये प्रक्रिया आपको दोस्तों कम से कम 2 हफ्ते कंटिन्यू करनी है। 2 हफ्ते जब कंटिन्यू आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको बहुत अच्छा रिस्पांस मिलेगा। अब मैं बताता हूँ आपको हल्दी और अदरक करती क्या है। दोस्तों, हल्दी के अंदर आप जानते ही हैं कि एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी पेन दोनों सिम्टम्स होते हैं, क्योंकि ये सूजन को भी रिड्यूस करेगी और दर्द को भी हटाएगी। अदरक में भी सेम सिचुएशन है, बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, बहुत सारा उसमें एंटी इन्फ्लामेटरी सिम्टम्स होते हैं। इसकी वजह से आपके घुटनों की सूजन और दर्द दोनों छूमंतर हो जाएगा। और दोस्तों, अगली जो होम रेमेडी है वो होम रेमेडी आपको ओरली है, आपको पीना है। क्या पीना है दोस्तों, आप ध्यान से सुनिएगा। अगली होम रेमेडी है तुलसी के 8-10 पत्ते। उन तुलसी के 8-10 पत्तों और साथ में अदरक
की एक गांठ, इतनी बड़ी एक अदरक की गांठ को आपको चाय की टाइप में बनाना है, गरम करना है। 8-10 पत्तियाँ आप 1.5 कप 2 कप पानी में डालिए और डालने के बाद अदरक डालिए। और टेस्ट के लिए उसमें आप चाहें तो मैं बताऊंगा क्या मिलाना है। आप जब तक आप गर्म कीजिए जब तक कि वो 1 कप 1.5 कप जो 2 कप पानी है वो 1.5 कप या पौने जो है 1 कप से ऊपर ना बचे दोस्तों, तब तक आप गर्म कीजिए। और गर्म करने के बाद जब वो नॉर्मल गुनगुना बचे तो उसमें आप 1 चम्मच शहद डालिए। जैसा कि जानते हैं दोस्तों, जो अदरक को हमने बताया है कि एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी पेन काम करती है। और जो तुलसी है दोस्तों, तुलसी भी उसके अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, खासकर घुटनों के केसेस के लिए कहा जाए तो वो इतने सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और एंटी इन्फ्लामेटरी सिम्टम्स उसके अंदर होते हैं, लक्षण होते हैं कि जो आपको घुटनों के दर्द में बहुत अच्छा लाभ पहुँचाएँगे। अब दोस्तों जब वो हल्का सा गुनगुना बचे उसमें 1 चम्मच आप अदरक नहीं, उसके अंदर 1 चम्मच शहद आपको मिलाना है। मिलाने के बाद आप उसको सिप सिप करके पी लेना है। हाँ दोस्तों, अगर आपको शुगर है तो आप जानते हैं कि आपको शहद नहीं मिलाना है, बिना शहद के पीना है। अब इस रेमेडी को दोस्तों आपको ऐसे ही प्रयोग करना है। पहली रेमेडी है जो आपको लेप में ले घुटनों में एक्सटर्नली यूज करना है, दूसरी है ओरली यूज करना है। कैसे यूज करना है हमने आपको विस्तार से बताया है, एक बार फिर से रिव्यू करता हूं दोस्तों। अदरक और हल्दी का पेस्ट बनाना है, पेस्ट बना के वो घुटनों पे लगाना है। उस पेस्ट को कम से कम 4 से 6 घंटे आपके घुटनों पे लगा रहे, इस तरह आप लगाइए। लगाने के बाद एक सूती कपड़े से बांध लीजिए। और अगला है दोस्तों कि आपको तुलसी के 10-12 पत्ते, 8-10 पत्ते जितने भी संभव हो सके उतने पत्ते और एक छोटी सी गांठ अदरक आपको उसमें प्रयोग करना है। प्रयोग करने के बाद चाय टाइप में उसको बनाना है। उसके बाद अगर शुगर नहीं है तो आप शहद मिलाइए, शुगर है तो शहद नहीं मिलाइए। मिलाने के बाद उसको आप पीजिए, सिप सिप करके पीजिए। ये 2 होम रेमेडी है दोस्तों, इनको आपको प्रयोग करना है। आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है दोस्तों, प्रोफेशनल एलोपैथी ट्रीटमेंट और प्रोफेशनल डॉक्टरों के इलाज को होम रेमेडी रिप्लेस नहीं कर सकती हैं। अगर आपका ट्रीटमेंट चल रहा है तो आप अपने ट्रीटमेंट को कंटिन्यू रखिए, उसके साथ ही होम रेमेडीज आप प्रयोग करते रहिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ऐसा लगे कि हाँ आपको अच्छा रिस्पांस मिल रहा है तो इस होम रेमेडी को आप कंटिन्यू करिए कुछ दिनों तक, जो है कम से कम 1 महीने 1.5 महीने आपको अच्छा रिस्पांस मिलेगा। और अपनी मेडिसिन अगर चल रही है तो मेडिसिन को रिप्लेस नहीं करना है, मेडिसिन को बंद नहीं करना है, मेडिसिन को आप कंटिन्यू यूज करते रहना है। क्योंकि होम रेमेडी इंस्टेंट जो है रिजल्ट ना दे करके थोड़ा सा लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट देती है, जिसमें समय लगता है। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है, आपके लिए उपयोगी सिद्ध हुई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, अब आप वीडियो में लास्ट तक आ ही गए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और हाँ दोस्तों, घुटनों की जो होम्योपैथिक रेमेडीज़ हैं या होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं उनको आपको प्रयोग करना है तो हमारी आप प्लेलिस्ट में विजिट कीजिए। वहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे जिनको देख के आप कुछ मेडिसिन्स का भी आप प्रयोग साथ साथ में कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत अच्छा रिस्पांस मिलेगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।